हेलो व्हाट्सएप गाइस, तो मेरा नाम है आंसू राजपूत। तो आज का जो प्रैंक है वो काफ़ी धमाकेदार प्रैंक है। आज के इस प्रैंक में काफ़ी बेहतरीन रिएक्शन आए लोगों के। तो पहले आप प्रैंक देखो जब तक मैं हाथ धोकर आता हूँ। भाई यार ये अपना कटरताल के सेट पड़ेगा। भैया आप ऐसे जाना, सीधे जाना है, 2 नंबर है, 2 नंबर से 5 नंबर टेम्पो में बैठना, आपको कटरताल उतारना। यहाँ से सीधा 5 नंबर टेम्पो मिलेगा। हाँ 5 नंबर टेम्पो। थैंक्स यार भाई यार। क्या हो गया? अरे यार वो क्या सर्दी हो रही है ना, थोड़ा तो हो गया। कॉमन सेंस तो होना चाहिए आपको। तो हो गया यार थोड़ा। दोगे तो आते यार। अरे यार ये क्या है यार, किसी के साथ भी छीक दोगे यार। हो गया यार भाई, हो जाता है, नेचुरली चीज है। नहीं होता यार, तो सुनो तो आता भाई तो मत करो यार। पहुंच दो यार, पहले इसको पहुंच। ये बनियान से पहुंच लो यार। भाई तू अरे सुनो, रुमाल निकालो, रुमाल निकाल दो। तो मैं रुमाल में रखते ही नहीं रुमाल। अरे यार रखता नहीं भाई यार। अरे यार तो पहुंच। अरे हटा यार, नई टी शर्ट। थोड़ी ना होता है। 2 मिनट सुनो, 2 मिनट सुनो। क्या अंकल? मैंने नहीं पहुंचा, इसने पहुंचा। वो देखो अंकल बुलाया था। भाई दो दादाजी क्या अपना हरिशंकरपुरम किस साइड पड़ेगा? मतलब कहाँ से जाना है? आया धन्यवाद यार। यहाँ से कितने दूर है? ज़्यादा नहीं, 1 किलोमीटर हो। धन्यवाद यार। Advanced Fair and Handsome Fairness Cream with Faircell Technology। मर्दों की सख्त त्वचा पर तुरंत एक्शन शुरू, जिसके लिए लड़कियों की क्रीम नहीं बनी और देख गोरापन। Fair and Handsome, India's #1 fairness cream for men. Judov. देखो हैंडसम। क्यों भाई यार, ये अपना कटरताल के साइड पड़ेगा यार। यहाँ से बाहर जाके 5 नंबर टेम्पो में बैठना, वो सीधे कटरताल छोड़ेगा। मतलब 5 नंबर टेम्पो मिलेगा। और यहाँ से नंबर। थैंक्स ब्रो यार। क्या हो गया? भाई क्या है? क्या हो गया? भाई ये क्या है? क्या है? अरे यार गंदा बंदा सर्दी हो रही है भाई यार, थोड़ा हो भाई गया। गर्मी में सर्दी हो रही है भाई, ऐसी क्या है यार? हो जाती है यार, सर्द गर्म हो गया। कल क्या जूस पी लिया था थोड़ा। भाई ऐसे क्या है यार? साफ धो लो अपने कुर्ते को, साफ कर उससे। सुनो तो आता भाई तो मत करो यार। बात तो सुनो मेरी। भाई क्या है? या यार साफ कर ले यार कुर्ते। रास्ता बता रहे दो भाई प्रैंक शूट कर रहा हूँ। 2 मिनट कैमरा लगा, प्रैंक शूट कर रहे हैं यार। बोला उसको इधर। अरे प्रैंक शूट कर रहा हूँ, प्रैंक वीडियो बना रहे हैं ग्वालियर में। अपन प्रैंक वीडियो बनाते हैं, वो कैमरा लगा अपना। पानी से धो लो, मैं धुला रहा हूँ, बोतल है मेरे पास। अरे शैम्पू यार, कुछ नहीं है ऐसा गलत, कुछ नहीं है। फनी वीडियो बना रहे थे यार। हाय कर दो, ठीक है? सही रहा, ठीक है, धो लो। ए यार प्रैंक ग्वालियर नहीं का चौराहा है यहीं से। ठीक है, धन्यवाद यार। स्टेशन दिख जाएगा सामने। धन्यवाद यार। क्या हो गया? अरे यार छींक आ गई थी थोड़ी यार, गंदा हो गया रात। तो कछु और लगो है। नहीं छींक आ गई एकदम से, तो निकल आया बाहर। सर्दी हो रही थी ना थोड़ी, सर्दी हो रही है यार थोड़ी। कछु और को लगा हुआ है। सर्दी है भाई यार। सर्दी को नाना कछु और को है। और निकालूं थोड़ा सा? कुछ और लगा हुआ है क्या? थोड़ा सा निकालूं? अच्छा नाक वालों नहीं है कुछ और। अरे है यार, मानो यार, बीमारी नहीं है, सर्दी हो रही है यार थोड़ी सी। ये कुछ और है भाई साहब। एक बार निकाल के दिखाऊं? सॉरी छींक आ रही ना थोड़ी, सर्दी हो गई यार। अरे भाई मैंने आपको कहीं देखा है। मुझे? हाँ भाई। नहीं यार, वो तो मैं एड्रेस पूछा हूँ, थोड़ा मुझे छींका आ रहा था ना, इसलिए। वही तो नहीं है जो सुसु की बोतल पिचकाते हो? कौन सी सुसु की बोतल? अरे मैंने देखा
देखा है आपको सुसु की पिचकारी? नहीं यार, पिचकाते हैं। नहीं। हाँ यार, सुसु की बोतल पिचकारी मुत्तू भगाते हैं यार। मैंने देखा है। अरे ऐसा कुछ नहीं भाई, मैंने देखा है यार। नहीं यार ऐसा कुछ नहीं है यार। देखा है यार मैंने भाई यार। अच्छा भाई कोई बात नहीं यार, तेरी वीडियो बना रहे हो, कैमरा लगा है, क्या ही प्लस शैम्पू है भाई यार, कुछ नहीं है। अरे यार क्या उल्लू बना है। वीडियो बना रहे थे यार, प्रैंक शूट कर रहे थे। ठीक है भाई, तेरा भी यूट्यूब चैनल पे आएगा देखना। क्यों भाई, हेलो, यहाँ कटोताल किस साइड पड़ेगा यार? यहाँ कटोताल यहाँ हैं? यहाँ जाना, हाँ इधर मुड़ जाना हाँ, और सीधे चले जाना कटोताल। थैंक्स यार। कोई बात अरे यार वो छींका गई थोड़ी यार, सर्दी हो रही ना। अरे यार ये तो यार गलत बात है यार। क्यों यार? मजाक कर रहे हो तो ठीक है, वरना तो यार गलत है यार। अरे थोड़ी छींक आ गई यार, वो नेचुरली होती है ना यार। ठीक है, ये शैम्पू है। ठीक है यार। क्यों भाई यार, ये अपना हरिशंकरपुरम किस साइड पड़ेगा यार? आप ऐसा करना, यहाँ से गोलम्बर है थोड़ी दूर चल के, हाँ तो उधर से जैसे 2 मिनट की रास्ता सीधा जाके, हाँ। गोलम्बर से मतलब सीधा सामने ही है इस साइड? इधर सामने ही सीधा चल के 2 मिनट। मतलब इस साइड? हाँ इधर से। ठीक है यार, थैंक्स यार। यार ये अपना उधर कहीं मानसिंह कोई कॉलेज है क्या इस नाम से? भाई उधर थोड़ी दूर चल के था यार भाई, मतलब उस उधर से थोड़ा कितने दूर है मतलब? 1 मिनट के समथिंग। 1 मिनट की रास्ता। थैंक्स यार ब्रो। महाराज बस बहुत है। क्यों, पिछली क्या बार हुआ? पता नहीं यार अपने क्या पहुंच गया हाथ से आज। अरे यार सॉरी यार, वो थोड़ा क्या है, सर्दी हो रही ना तो थोड़ा हो गया। तो यार भाई देखना चाहिए ना यार। हो गया यार, सॉरी यार। ठीक है यार। तो हाथ तो मिला लो यार। नहीं भाई, ठीक है भाई, सॉरी यार। और क्या आई होप कि ये वीडियो देख के आपके चेहरे पर थोड़ी तो स्माइल आई होगी। यदि थोड़ी भी स्माइल आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको सबसे अच्छा पार्ट कौन सा लगा। और आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर ही फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर मैं कुछ क्रिएटिव फोटोज़ डालता हूँ। तो इंस्टाग्राम पे आओ,